<الحمد لله رب العالمين> السلام عليكم वसलासलैम الله, الله وبركاته दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप दोस्तों की ख़िदमत में एक और वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ ये वीडियो मस्जिद जराना के मुतल है मुकाम जराना में वाकई ये मस्जिद जराना मुसलमानों के लिए एक खास जगह है उम्रा की शहादत हासिल करने वाले लोग यहाँ से भी अहराम बांधते हैं मस्जिद जराना मक्का मुकर्मा से जानब ताइफ़ तकरीबन छब्बीस किलोमीटर के फासले पर वाक़ है इसका रकबा चार सौ तीस मीटर है और एक हज़ार नमाजी इसमें नमाज अदा कर सकते हैं गजलताइ से मुहारा उठाकर हजूर नबी करीम सल व जेराना तशरीफ लाए यहाँ अमाल गनीमत का बहुत बड़ा जखीरा जमा था जो कि चौबीस हज़ार ऊँट चालीस हज़ार से जायद बकरियाँ कई मन चांदी और छः हज़ार क़ैदी थे आप वाले ही वाले ही वाले ही ने माले गनीमत की तकसीम में कई दिन का इंतज़ार फरमाया कि हो सकता है हवान के लोग जीना ज़बरदस्त शिकस्त हुई है तायब होकर आए तो इनका माल इनको वापस लौटा दिया जाए बुखारी शरीफ की रवायत है कि हजूर सल्लास दस दिनों तक हवान के वक्त का इंतज़ार फरमाते रहे जब वो लोग ना आए तो आप सल्ह वसलम ने माले गनीमत और कैदियों को मुजाहिदीन के दरम्यान तकसीम फरमा दिया इसके, इसके बाद, बाद जब होन का वक्त आया तो उन्होंने अपने इस्लाम, इस्लाम का ऐलान करके ये दरख्वात पेश की कि हमारे माल और कैदियों वादियों को वापस कर दिया जाए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि सल्ला वसल्लम ने फरमाया कि मुझे सच्ची बात ही पसंद है लिहाजा सुन लो कि माल और कैदी दोनों तो मैं वापस नहीं कर सकता हाँ इन दोनों में से एक तो तुम इख्तियार कर लो या माल ले लो या कैदी ये सुनकर खवान ने कैदियों को वापस लेना मंजूर किया लिहाजा हजूर सल्हस ने सबा क़राम राम की रजामंदी से तमाम कैदी खवादीन को वापस कर दिए आप वसलम ने अट्ठाईस को यहाँ से उम्र का अहराम बांधा था इस जगह की नस्बत कुरेश की एक औरत की तरफ है जिसका लकब जिराना था अवाम इस मुकाम को बड़ा उम्र बोलते हैं ये नहायत ही पुरसोज़ मुकाम है यूसफ बिन माह रहमिलखल फरमाते हैं मुकाम जिराना से तीन सौ व सलाम ने उम्र का अहराम बांधा हजरत शजन शेख अब्दुल्ह मुहदस देम्लवी अखबार में नकल करते हैं कि मेरे पीर मुर्शद शजना शेख अब्दुलवाहाब मुत रहमतल्लवी ने मुझे ताक़द फरमाई है के मौका मिलने पर जुराना से जरूर उम्र का अहराम बांधना कि ये एक ऐसा मुतबरक मकाम है कि मैंने यहाँ एक रात के मुख्तसर से हिस्से के अंदर सौ से जायद बार मदीने के ताजात सल्व का में दीदार किया हजरत सैजन शेख अब्दुलवाहाब मुफकी रम्कवी का, का मामूल था कि उम्र का अहराम बांधने के लिए रोज़ा रख कर पैदल जिराना जाया करते थे मजदे जिराना के करीब ही एक कुआँ है जिसमें सरकारी मदीना सल्लल्लाहु अलैहि सल्हसम ने अपना ऐसा मुबारक गाड़ा जिससे पानी का चश्मा उबला जो नहायत ही ठंडा और मीठा था मस्जिद जराना की पिछली जानब चंद है के फासले पर मकबरा है जिसकी चार दीवारी में शहद हुनैन आराम फरमा हैं गजवा हुनैन ग्यारह शवाल आठ हिजरी में पेश आया गजवा हनैन में जो सबा करम शहीद हुए थे इन्हें इस जगह दफन किया गया था हज या उम्रा की शहादत हासिल करने वालों को चाहिए कि मस्जिद जिराना से जब अहराम बांधे तो मकबरा शहदय खनान पर हाजिरी दें और सलाम अर्द करें मजीद तफसील के लिए किताब सीरत मुस्तफ़ी सल्हसा चार सौ तिरपन तक चार सौ अड़सठ तक का मतलब कीजिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मस्जिद जिराना के मतलब वीडियो पसंद आई होगी अपनी दुआओं के साथ इजाज़त दीजिए इन अगले वीडियो में एक और जियारत के साथ हाजिर होंगे अल्लाम व वबरक